इतना जल्दी क्या बना रही है? देखी ये बड़ा आम का सब्जी। अभी ये पक्का आम का सब्जी बनता है। कितना बड़ा बड़ा आम को हम तो छोटा आम बनाते थे गाँव में, इतना बड़ा बड़ा आम को खराब कर डालती। अच्छा तो दिख रहा है, लेकिन इसे बनता है क्या? इसको ऐसे निकाल के खाना है कि थोड़ा पानी वाला बना रही है? पानी रहेगा। पक्के आम की स्वादिष्ट सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल गरम किए, इसमें जीरा, बारीक कटा हुआ प्याज तथा अदरक, लहसुन और हरा मिर्च का पेस्ट डालकर बिल्कुल सुनहरा होने तक भूनना है। इसके बाद आम का छिलका हटाकर गुठली सहित पक्के आम को सीधा डालना है। कुछ देर अच्छी तरह उसको भूनना है ताकि उसमें और थोड़ा मसाला मिक्स होकर उसमें सौंधापन आ जाए। जब भुना जाता है, जब उसमें से थोड़ा तेल निकलने लगता है, तब इसमें थोड़ा सा पानी डालना है। आपको थोड़ा पतला भी कर सकते हैं, गाढ़ा भी कर सकते हैं, और इसको 10 मिनट तक बढ़िया धीमी आंच में पकने देना है। जब ये अच्छी तरह से पक जाए, पकना मीन्स कि इसमें पूरा अंदर तक जब मसाला चले जाता है, बॉयल होता है, तो थोड़ा सा लूज हो जाता है वो, और इसे धीमा आंच से उतार कर उसमें थोड़ा सा आपके पास अवेलेबल है तो हरा धनिया गार्निश कर सकते हैं, थोड़ा पुदीना, थोड़ा हरा पत्ता भी गार्निश कर सकते हैं। तो यह बहुत ही स्वादिष्ट खट्टी मिट्टी और बहुत खुशबूदार सुगंधित पक्का आम का सब्जी आप गर्मा गर्म चावल के साथ सबसे अच्छा लगता है, सबसे स्वादिष्ट लगता है। तो आप ज़रूर बनाइए और खाइए। हम जा रहे हैं खाने। थैंक यू।